ये क्या हो रहा है? दार लग रहा है। ये क्या हो रहा है? बग यहाँ से, जल्दी, हम सब मर जाएंगे। फोन मत देखो, अंदर चलो। देखो, चांद के अंदर कुछ है। ये क्या है? ये बहुत तेज है। मैंने अपनी जिंदगी में कभी ऐसा नहीं देखा। क्या हो रहा है ये? पूरा शहर डूब जाएगा। देखो, आसमान फट रहा है। हम सब खतरे में हैं। देखो, चांद टूट रहा है, कुछ अंदर से निकल रहा है। ये कोई सामान्य घटना नहीं है। तुरंत सभी सुरक्षा प्रोटोकॉल सक्रिय करो। Oh my God, look at that! Status report. Immediate evacuation order. We're too late. It's hitting the surface. चैंट्स तुगदे हो रहे हैं, कोर डेवेस्टेशन हो रहे हैं, हमारे पास बहुत कम समय है। डेटा लॉस हो रहा है, पाइलॉन क्रैक हो गया है। निकल जाओ, यहाँ से निकलो।